रहूंगा। आज मैं सोफे पर नहीं, इस कुर्सी पर बैठकर पिक्चर देखूंगा। अबे पांडा, वो मेरी ही कुर्सी है। यहाँ तो बहुत अंधेरा है, वो आदमी मुझे नहीं पकड़ पाएगा। जल्दी से देखकर भाग जाता हूँ। अरे ये तो छपरी मूवी है, मुझे नहीं देखनी। इस पन्नी में तो बहुत मस्त आइटम भरा है। चलो जल्दी से इसे लेकर फरार हो जाता हूँ। किसी को क्या पता लगेगा। तुम दोनों यहीं बैठो, मैं 0 सेकंड में आता हूँ। यही सही समय है पांडा, खिला दे सबको मुर्गी का अंडा। अरे अंकल नमस्ते। अबे पांडा, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। एक बार मेरे हाथ में आ गया तो मैं तुझे पांडी बना दूंगा। अंकल मुझे 1 रुपए में कार दिला दो। ये अंडा पांडा तो सच में पागल है। 1 रुपए में भला कोई कार मिलती है क्या?